हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। अभी हम लोग सीखेंगे कि द क्वाइटी कीबोर्ड या जो भी है। अभी हम लोग टाइप करते हैं तो साउंड आ रहा है, टिक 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 साउंड आता है। देखो अभी एग्जांपल दिखाता हूँ। टिक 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 साउंड आ रहा है ना। एंड ऑल्सो द वाइब्रेशन होता है। अगर आपको ये ऑफ करना है या कुछ भी करना है तो ये सिंपल सा की है। आपको कहाँ पे जाना है, मतलब आप इस सेटिंग्स जाइए। तो ये मैं फ़ोन इस्तेमाल कर रहा हूँ वो ओप्पो Reno 7। तो हर फ़ोन में सेम ही रहता है। तो आप यहाँ पे जाके सर्च की में जाइए और डायरेक्टली आके कीबोर्ड एंड इनपुट। उसके बाद में मतलब जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ जी बोर्ड, और अगर आपका जी कौन सा भी अगर डिफरेंट कीबोर्ड इस्तेमाल करते हो, कुछ भी करते हो, आपका आपके हिसाब से चूज़ कर सकते हो। उसके बाद में मैं यहाँ पे जा रहा हूँ और यहाँ पे जाने के प्रेफरेंसेस और स्क्रॉल डाउन करके तो आपको यहाँ पे दो आएगा। यहाँ के मैं ये वाला ऑफ कर देता हूँ, साउंड क्रिटिकर हैप्टिक या की प्रेस ऑन कीबोर्ड। ये मतलब आपको साउंड चाहिए तो टिक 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 वाला रख सकते हो। और हैप्टिक फीडबैक के अंदर प्रेशन की मतलब वाइब्रेशन हो गया या फिर कुछ भी हो गया तो मुझको वो नहीं चाहिए, तो मैं वो दोनों ऑफ़ कर रहा हूँ। तो ये ऑफ़ हो जाएगा पूरा वाइब्रेशन स्ट्रेंथ है जो भी है। अभी मैं ट्राई करता हूँ, बैक जाता हूँ अभी। देखो अभी तो साउंड कुछ भी नहीं है, टिक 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 वगैरह। तो एक कॉमन है, ये सिंपल सा ट्रिक है दोस्तों। अगर आपको इस्तेमाल कर सकते हो आप कर सकते हो। अगर जो भी अगर आपको वॉइस लाइक कर सकते हो या फिर उसको अच्छा लगता है तो आप रख के आप इस्तेमाल भी कर सकते हो। आपका विषय है दोस्तों। थैंक यू वेरी मच। टेक केयर, बाय बाय।